पेज किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बेसन के लड्डू। तो देखिए बनाना बहुत ही आसान है। तो इसको बनाने के लिए मैंने लिया है 2 कप मैंने बेसन, 1 कप मैंने लिया है बूरा या तगार जिसको बोला जाता है। इसमें यही अच्छी लगती है, आप चाहे तो कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन इससे ही लड्डू का टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा आता है। 1 कप लिया है मैंने देसी घी। हमारी गर्म हो गई, इसमें डाल देते हैं हम घी 1 कप पूरा। घी हमारा गर्म हो गया, इसमें डाल देते हैं हमारा बेसन। सारा मेजरमेंट मैंने एक मेजरिंग कप से किया हुआ है। आप मेजरमेंट के लिए अगर मेजरिंग तो फिक्स कर ले। सारे घी को बेसन ने एब्जॉर्ब कर लिया है। अब इसको हम अच्छे से सेकते हुए लो फ्लेम पे। बेसन हमारा हल्का सिकना स्टार्ट हो गया, हल्का इसका कलर भी चेंज हो गया। तो अब इसको हम जैसे हमारा बेसन सिकता जा रहा है, एक घी को छोड़ता जा रहा है और इसका कलर भी काफ़ी चेंज हो गया। बेसन हमारा एकदम अच्छे से सिक गया, काफ़ी अच्छी खुशबू भी आने लग गई है। इसको हम अच्छे से मिक्स करते हुए पका लिया है। अब इसमें डाल देते हैं हम 1 चम्मच पानी, ताकि जो हमारा लड्डू बने वो एकदम दानेदार हलवाई की तरह बने। इस तरीके से। और अब हमें तब तक पकाना है जब तक वो खत्म ना हो जाए। पानी डालने के बाद बेसन हमारा वो फुला फुला हो गया है। देखिए अब लगभग बबल्स आना बंद हो गए। इस गैस का फ्लेम हम कर देते हैं बंद और बेसन को हम निकाल लेते हैं एक कढ़ाई में, प्लेट में कढ़ाई में से, ताकि हमारा बेसन वो जले नहीं। कढ़ाई हमारी काफ़ी गर्म है। कर लेते हैं ताकि ये जल्दी ठंडा हो जाए। बैटर को हमने निकाल लिया एक थाली में और इस तरीके से हिलाते हुए हम इसको ठंडा कर लेंगे या पंखे के नीचे रख देंगे ताकि जल्दी ठंडा हो जाए। बेसन हमारा इतना ठंडा हो चुका है कि बेसन को हम आसानी से हाथ लगा सके। और इधर मैंने ड्राई फ्रूट्स को भी कट कर लिया है। तो कुछ बादाम को तो मैंने 2-2 पीसेस में कट कर लिया, कुछ को मैंने छोटे टुकड़ा को मैंने अच्छे से बेसन में मिक्स कर लिया है। अब इससे बना लेते हैं हम लड्डू। लड्डू का साइज हम छोटे बड़े अपने अकॉर्डिंग बना लेंगे। हम स्टार्ट करते हैं। मीडियम साइज के हम लड्डू बना लेंगे इस तरीके से। अच्छे से अब देखिए बाइंड हो रहे हैं। अगर आपके लड्डू इस तरीके से ना बने तो आप थोड़ा बहुत घी और यूज कर सकते हैं। इस तरीके से हम सारे लड्डू बना लेंगे और इस पे लगा देते हैं 1-1 बादाम जो आधा टुकड़ा हमने किया था। इधर लगा देते हैं ये पिस्ता। इसी तरीके से हम सारे लड्डू बना के तैयार कर लेंगे। बैटर में हमारे टोटल 10 लड्डू बन के तैयार हुए हैं। तो देखिए कुछ मैंने पिस्ता लगा दिया गार्निशिंग के लिए और कुछ पे मैंने बादाम लगा दिए। आपको जो पसंद हो वो आप लगा सकते हैं। तो देखिए कितने अच्छे और शुद्ध एकदम हलवाई जैसे दानेदार लड्डू बन के हमारे तैयार हुए हैं। तो इनमें ना मैंने कोई कलर का यूज किया है, सिर्फ बेसन के बनाए हुए हैं। तो इस तरह की मिठाई आप कोई भी छोटे मोटे घर में फंक्शन हो तब बना सकते हैं, या फिर आपका कभी मीठा खाने का मन हो तो भी आप बना के इनको अपने बच्चों को किसी को भी खिला सकते हैं। तो देखिए ये लड्डू बनाने का तरीका अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और